अगर आप सुअर पालना चाहते हो तो ये बात समझ लो, सुअर के दांत काटना बहुत जरूरी होता है उनकी सेहत और सुरक्षा के लिए। पहली बार तो जब वो 1 से 3 दिन के बच्चे होते हैं तब उनके दांत छोटे और मुलायम होते हैं, काटने में आसानी होती है। दूसरी बार जब सुअर 3 से 4 हफ्ते के हो जाते हैं तब उनके दांत बड़े और तेज होने लगते हैं, जिससे वो खुद को और अपने दोस्तों को भी चोट पहुंचा सकते हैं। तो ध्यान रखना, सुअर के दांत काटने का सही समय पता होना बहुत जरूरी है उनकी तंदुरुस्ती के लिए। दोस्तों, इस जानकारी को शेयर करो और सुअर पालन को और भी मजेदार बनाओ।